फ्रेंड्स एंड वेलकम टू सैपीज किचन। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक चिकन की डिश बनाने वाली हूँ जो है चिकन चिली पेपर फ्राई, जो बहुत इजी और जल्दी बन जाती है, बच्चों को पसंद आती है। ये एक स्टार्टर डिश है। आइए चलते मेरे किचन में और बनाते चिकन चिली पेपर फ्राई। देखिए, चिकन पेपर फ्राई बनाने के लिए जो सामान की ज़रूरत हमें लगेगी वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले यहाँ आप देख सकते हैं मैंने बोनलेस चिकन लिया है। ये अराउंड 300 ग्राम्स है। आप भी इस तरीके से बोनलेस ले लीजिए, इस तरीके के पीसेस ले लीजिए। यहाँ पे मैंने एक स्प्रिंग अनियन का अनियन मैंने अलग काट के रख लिया है, चॉप किया है, और उसका जो ग्रीन्स है, जो उसके पत्ते हैं, वो मैंने अलग काट लिए हैं। एक स्प्रिंग अनियन में ये दोनों आ जाएगा आपका। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्ची ले ली है, जिसे मैंने फाइनली लंबा लंबा चॉप कर लिया है। आइए देखते हैं हमें ये डिश के लिए और दूसरा सामान क्या लगेगा। चिकन पेपर फ्राई के लिए जो हमें दूसरा सामान जो लगेगा वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने लगभग 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर ले लिया है। ये मेरे पास है नमक, ये मेरे पास है 1 टेबलस्पून सोया सॉस, यहाँ पे है 1 टेबलस्पून विनीगर, यहाँ पे मेरे पास 2 से 3 टीस्पून काली मिरी। आप काली मिरी का क्रश्ड काली मिरी भी ले सकते हैं, टुकड़ा, या फिर मैंने इस तरीके से पाउडर कर लिया है। यहाँ पे मेरे पास लगभग 1-1.5 टेबलस्पून अदरक है, फाइनली चॉप्ड। 1-1.5 टेबलस्पून यहाँ पे गार्लिक है, लहसुन, और हमने इसमें 2-3 ऐसी लाल मिर्ची भी डालनी है। अब इस तरीके से सारा सामान तैयार कर लीजिए। आइए देखते हैं हमारा चिकन पेपर फ्राई किस तरीके से बनता है। सबसे पहले हम हमारा एक नॉन स्टिक पैन गरम कर लेंगे। उस पैन में हम थोड़ा लगभग 2 से 3 टेबलस्पून, आप कह सकते हैं 2 टेबलस्पून आप ऑयल डाल लीजिए। इस तरीके से आप इसमें तिल का तेल भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ रिफाइन ऑयल ले रही हूँ। मैंने 2 टेबलस्पून ले लिया है ऑयल। इसे हम गरम होने देंगे। हमारा ऑयल गरम हो चुका है। अब इसमें हम सबसे पहले हमारा चिकन का जो पीसेस है उसे डाल देंगे। ये जो मैंने चिकन पीसेस लिया है इसे हम डाल देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। इस तरीके से आप थोड़ा नमक, आधा आप अभी डाल दीजिए, आधा हम हमारे दूसरे कुकिंग प्रोसेस में डालेंगे नमक। और हम इसमें अभी थोड़ा सा काली मिरी डाल देंगे। काली मिरी पाउडर डाल दीजिए आप, क्योंकि ये ब्लैक पेपर है इसके लिए इसमें काली मिरी हम ज़्यादा लेंगे। और इसे हम अभी मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे इसके ही जूसेस में, थोड़ी देर चिकन अपना जूसेस छोड़ेगा, हम इसे इसी में थोड़ा सा आधा कच्चा इसे पका लेंगे। इसे ढक दीजिए आप, थोड़ा सा स्लो आंच पे हम इसे 5-10 मिनट पका लेंगे। ये देखिए हमारा चिकन ऑलमोस्ट हाफ डन हो गया है। इस स्टेज पे आके हम हमारा गैस बंद कर देंगे और ये चिकन को हम एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। फिर हम आगे का कुकिंग प्रोसेस चालू कर लेंगे। अब देखिए, उसी पैन में आप थोड़ा सा तेल और ले लीजिए, उस तेल को गर्म होने दीजिए। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, हम उसमें अपना सबसे पहला अदरक डाल देंगे। ये जो फाइनली चॉप्ड अदरक है इसे आप थोड़ा डाल दीजिए पहले। और साइड में गरम तेल में ये जो लाल मिर्चें हैं इसे भी मैंने स्लिट कर लिया है, इसे काट लिया है, इसे भी आप इस तरीके से डाल दीजिए और इसे हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं हमारा अदरक और जो लाल मिर्ची है वो फ्राई होने लगी है। थोड़ी फ्राई होने के बाद हम हमारा ये जो लहसुन है फाइनली चॉप्ड इसे डाल लेंगे और इसे भी हम थोड़ा लाल होने तक फ्राई कर लेंगे। अब हमारा अदरक लहसुन सारा फ्राई हो चुका है। अभी स्टेज पे आके हम हमारा जो ये कांदा, जो हमने स्प्रिंग अनियन का ऑनियन लिया था, उसे डाल देंगे। ओनली ऑनियन पार्ट डालना है, आपने उसका पत्ता नहीं डालना है। इस तरीके से आप ऑनियन डाल दीजिए और हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमें हमारे प्याज को बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, इसे बस थोड़ा सा सौटे करना है। अब इस स्टेज पे आके हम हमारी जो शिमला मिर्ची है उसे डाल देंगे। इस तरीके से आप सारी, एक जो शिमला मिर्ची हमने बारीक लंबी लंबी काट ली थी उसे डाल दीजिए और उसे भी हम थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। हमारा शिमला मिर्ची भी थोड़ा सा फ्राई हो चुका है। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हमें इसे ओपन पैन में ही सारा कुछ फ्राई करना है। अभी स्टेज पे आके हम हमारा जो ये हमने चिकन थोड़ा हाफ फ्राई कर लिया था इसे डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। अब हमें इसमें अपना थोड़ा सा नमक डाल देना है, जो हमने आधा पहले भी डाला था, तो आप नमक देख के डालिए। नमक के बाद हम इसमें 2 चम्मच विनीगर डाल देंगे। दो से 3 चम्मच आप इसमें सोया सॉस डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हम इसमें थोड़ा सा काली मिरी और डालेंगे। ये देखिए यहाँ पे मेरे पास कॉर्नफ्लावर मैंने लिया है, लगभग 2 टेबलस्पून। इस कॉर्नफ्लावर की हम स्लरी बना लेंगे, मतलब इसका एक मिक्सचर बना लेंगे पानी डाल के। आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए ताकि इसमें कोई लम्स नहीं आए। एक स्मूथ पेस्ट बना लीजिए। ये देखिए हमारी डिश ऑलमोस्ट रेडी है। ये जो हमने स्लरी बनाई है कॉर्नफ्लावर और पानी की, अब इसे हम इसमें डाल देंगे, पोर कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे आप अच्छे से मिक्स करते जाइए। हम अपना गैस बंद कर देंगे। इस स्टेज पे आके हमारी डिश रेडी है। इसे हम ये जो हमारा स्प्रिंग अनियन का ग्रीन्स है, पत्ते हैं, उससे हम इसे गार्निश कर लेंगे। देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है। आइए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए हमारा गर्मा गर्म चिकन पेपर फ्राई तैयार हो गया है। बहुत ही इजी डिश है और बहुत टेस्टी डिश है। इसमें ज़्यादा कोई टाइम नहीं लगता, ज़्यादा सामान भी नहीं लगता है। बहुत खाने में भी स्वादिष्ट है। ज़रूर बनाइए एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।